जी राम राम सबने, आप सबका स्वागत है मेरी एक और नई वीडियो में। सुबह सुबह हो गई है और मैं आ गई हूँ किचन में। किचन में बनाऊंगी आज मैं आलू बैंगन, क्योंकि मुझे जाएंगे ऑफिस। कल हम लोग वैसे तो आ तो गए थे भैया 8 बजे तक, लेकिन उसके बाद बच्चे भी बहुत परेशान हो गए थे क्योंकि सुबह गए थे और शाम को भी वापस। बच्चे बहुत थक गए थे, सुलाए हम भी, खुद भी खाना पीना खाया, सुलाए, तुरंत सो गए। अभी उठे हैं सुबह, अभी बजने वाले हैं 6:45। का जो है उठ गया, इसको बहुत खांसी आ रही है। जेडी सो रहा है। जेडी ठीक हुआ तो एरिका ने अपना नंबर लगा लिया। भाई पता नहीं दोनों बच्चों को क्या रहा है, एक ठीक होता है एक बीमार, एक ठीक होता है एक बीमार। नीचे नहीं उतरना, नीचे नहीं उतरना, नीचे नहीं उतरना। अब जो अपना बन के रेडी है। सब्जी तो छोक दी मैंने, दूध भी उबाल दिया, तवा भी चढ़ा दिया। और एरिका खुद तो उठी उठी जेडी को भी उठा दिया। नीचे नहीं उतरना बेटा, नीचे नहीं उतरना। वे मोहित कर रहे हैं नाश्ता, चाय पराठा सब्जी। जेडी कल आप कहाँ गए थे? कहाँ गए थे आप? खाटू श्याम। कैसे जय करी आपने? जय। नानू खाटू श्याम गए थे? आपको नहीं लेके गए? बताओ दो सबको, बताओ बताओ। नानू गए थे खाटू श्याम, मुझे नहीं लेके गए। बताओ। रुकी हुई हूँ, बता तो दे। रुको बताओगा। वो क्या करा रात में? वो क्या किया रात में? पैंडल सो करती क्यों? हाँ भाई कल जेडी रात कर दी पैंटने में सुसु। इतनी गहरी नींद आ रही थी, थका रहा था। या मैंने ये बिछा रखी है और पैंटने में सुसु करी कल जेडी ने। पैंटने में सुसु करी है। जेडी की कैसे पिट्टी होएगी? पिट्टी होएगी ऐसे पिट्टी होएगी। सुसु नहीं करनी बेड में। कहाँ पे करनी है सुसु? कहाँ करनी है? बाथरूम में। कहाँ करनी है? हाँ हाँ। एक बार बताओ, नानू खाटू श्याम गए, जेडी को नहीं लेके गए? बताओ। बताओ रुको। हाँ बताओ रुको। बता तो दे, फिर रुक तो रही है तो रुके हुए हैं। बताओ। पहले बताओ ना। बताओ रुको। हाँ नो करता रहेगा, बताओ कभी। खाना तो मोहित, आप पहली बार अपने ससुराल वालों के साथ ट्रिप पे गए, कैसा लगा आपको? अच्छा था। अच्छा था, बहुत अच्छा था। कैसा था? गुड गुड है? गुड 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 मतलब अच्छा था। मतलब तुझे मजे नहीं आए? मजे आए, आए मजे। ऐसे जबरदस्ती वाला आगे बढ़ रहा है। जबरदस्ती बड़ा काम कर रहा हूँ। दिल से बता। अच्छा था भाई वो चेयर को इग्नोर करना। रात को कपड़े रखे थे हमने। हाँ लड्डू। यहाँ पड़ोस में जो है छठ पूजा बनाई थी, शायद हो गई, इस घर में बनी थी। नहीं एरिका क्या करेगी? चलो ये देखो हो गई इनकी पूजा। या नहीं करते। आ जाओ आ जाओ। हाँ हाँ जय करते हैं यहाँ पे। आ जाओ। नहीं करते, ये गंदा पानी होता है। हाँ बहुत ठंडा पानी है वो। और हम लोग जा रहे हैं अभी मम्मी के घर। जेडी काऊ की रोटी लेके आया है, वहाँ खाएंगे हम बाजरे की रोटी और चटनी और लस्सी पियेंगे। तो वही खाने जा रहे हैं हम। चूल्हे पे बना रही होगी मम्मी। चलते हैं, फोन आया था उनका। लो बन रही है रोटियाँ, खा लो जिसको बाजरे की रोटी खानी है, चटनी खानी है। क्या दो बेटा? चूड़ी। चूड़िया बिना के नींद आई इसने सारी रात। पापा जान लिया, बोलते पापा चूड़ी दे दो, शीशे के पास रखे जो अंदर है पापा रूम में। स्कूल क्यों नहीं गई जरा बता दे। पता ही नहीं, क्यों नहीं पता?
चूड़ी दी है पापा इसने, चूड़ी। हाँ शीशे दौरे दरी बताओ मैं। जेडी पहन गया नए शूज, सबको दिखा रहा है। जेडी लाइट लगा के दिखाना, लाइट लगा के दिखाना। शूज में, शूज में लाइट लगा के दिखा। ऐसे ऐसे कर, ऐसे कर। ये देखो लगी ना। हाँ आजा आजा। रात ने भी सामान देखा है, मेरी चूड़ी की थन, चूड़ी की थन। सुबह उठते है मेरी चूड़ी की थन, चूड़ी की थन। चूड़ी ना चाड़ी की मैं दे दे। है लड़के थोड़ी ना पहनते हैं, लड़कियां पहनती हैं। दीदी पहनेगी। ला मैं पहनाऊंगी, इधर आ, खुद पहन लेगी। सीटू से पहन ले, वो तो सही फिर आ देगी, हिसाब से आगे पीछे की हो जाएंगी तेरे से ही। सीटू से पहन ले, आपसे नहीं पहने जाएंगे अच्छे से। इसने गोरू ने शाम ने कराई थी, इसने सुबह फिर कर डिजाइन खराब कर लिया। आगे पीछे डिजाइन बढ़ाई नंबर आप पे चढ़ना है। काऊ की रोटी, काऊ की रोटी यहाँ रख दो। नानू नानू चूल्हे की बनाई रोटी आड़े छोड़ी थी कल, लेकिन आ गई। देखो गाइस, ये जो पत्ते हैं ये एरिका की खांसी की दवाई है। इन पत्तों का नाम है, क्या नाम है? काला बासा। अच्छा, काला बासा के पत्ते हैं भैया। किसी ने बताई है ये मेरे पिताजी को, और मेरे पिताजी लाए हैं एरिका की खांसी के लिए। इसकी दवाई बनाई जाएगी, पहले इनको बूंदा जाएगा अच्छे से। साथ साथ रोटी भी सेकते हैं नीचे। इधर मम्मी रोटी खावा है, हम सब खाना खा चुके हैं। पीछे बच्चे खेल रहे हैं, देख लो भाई। हो गई आपकी सेवा। थोड़ा कैरी में रगड़ के ऐसे ऐसे करके कह देना अंकल करा। नहीं नहीं नहीं, मलाम ना जवाई नहीं है भाई, अपना अच्छे दे। वो कैरी में कहने लग रहे बोलो मैं कह तो रही हूँ, बोले दावत ना मानता तो हमने किसी फरोग नहीं किया। बोले अपना एरिका को देखो गाइस, चूड़ी पहने बैठी है। खड़ी हो लिया, सूखी प्लेट लिया ये लाओ रुक जा, छोरी की नाक की तो देखने देगा। घर से तो मैं आ गई थी और आके मैंने करा काम, क्योंकि सिर्फ मोहित गए जब हमने खाना मतलब नाश्ता बनाया था, चाय पी थी। मैं तो बाजरे की रोटी खा के आ गई। रोटी मुझे बनानी भी नहीं पड़ेगी अब। और बच्चे वहीं पे हैं, मैं आई हूँ काम करूँगी। और आज एक नोता है, मतलब भात नोतने आएंगे, तो वहाँ पे जाना है। नोता आया एक, तो वहाँ जाएंगे, गीत होंगे वहाँ। और भाई एक चीज़ बताना, किस किस के साथ ऐसा होता है, मैं कान में ना कितना ही हल्का पहनूं, कितना ही छोटा पहनूं, या कितना ही भारी पहनूं, भारी का तो सवाल ही नहीं, कितना ही पहनूं, पर कान ना इतने दुखने लगते हैं मेरे तो। मुझे तो हर दिन निकाल के रखने पड़ते हैं। और कहीं जाओ ना, पहनना तो पड़ता ही है। अगर ऐसे जाओ तो देखो कितना गंदा लगता है। ऐसा किस किस के साथ होता है, या ऐसा मेरे साथ ही है, मेरी स्किन में कुछ ऐसी ही हो गया है कि कुछ भी पहनो दुखने लगता है। अभी भी इतना पेन हो रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा। और छोटे से छोटे पहन के देख लिए मैंने, हल्के से हल्के। और आर्टिफिशियल तो मैं बिल्कुल भी नहीं पहन सकती, बिल्कुल भी नहीं। तुरंत ना कान में ऐसे ना गांठें बन जाती है, और ऐसे हाथ लगाने में भी इतना सुकून सा मिल रहा है फ़िलहाल तो। लेकिन जाना कहीं भी जाओ तो पहन के जाना पड़ता है। लेकिन मेरे कान बहुत दुख रहे हैं, क्या करूँ मैं। हर तरह के भाई इयररिंग्स मैंने पहन के देख लिए, बाली मैंने पहन के देख ली, वो जो पीछे पेच वाले पहन के देख लिए, वो पीछे आर्टिफिशियल जो पेच होता है ना वो भी पहन के देख लिया, गोल्ड के भी पहन के देख लिए। 2-3 पेयर तो मेरे ऐसे हैं जिनके पीछे सिर्फ गोल्ड का ही
वो है, सब बोलने लगे कि सब ऐसे बोलने लगे कि ये आर्टिफिशियल होते हैं ना, इनसे पेन होता है, गोल्ड का ही होना चाहिए। तो मैं 2-3 पेयर हैं मेरे पास, ऐसा नहीं है कि एक सूट नहीं किया। फिर मैं दूसरा लेके आई, दूसरा भी सूट नहीं किया, मैं तीसरा भी लेके आई। लेकिन भाई मेरे कान इतने दुखते हैं, क्या इलाज हो सकता है इनका, क्या करा जाए? प्लीज़ किसी के पास कुछ हो तो मुझे ज़रूर बताना। मैं कानों से बहुत परेशान हूँ, बहुत पेन होता है इनमें, पहनना भी पड़ता है, अब बिना पहने तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। एक लेडीज़ की जान को कितनी आफत। टाइम हो गया है 12:20 और अभी मेरा स्नान करना बाकी है। अभी नहाऊंगी, हेयर वॉश करूंगी, फिर मिलती हूँ आप लोगों से। देख सकते हैं गाइस, मैं हो गई रेडी, हाल ही हेयर वॉश भी कर लिया, सब कर लिया। और आज पहना मैंने ये सूट, देख सकते हैं आप, सलवार का प्योर चटक रेड सलवार कुर्ता, और ये ऐसे कुछ करके इसका दुपट्टा है। भी तो अभी चलते हैं, फ़ोन भी आ गया वहाँ से, क्योंकि 1 बजे का टाइम था और 1:15 हो गया, और फ़ोन भी आ गया कि भैया गीतों का बुलावा था, आए नहीं आप, खा रहे हैं। तो चलते हैं अभी। मतलब खुशबू कहाँ से आ रही है?
लेके आए नाश्ता हमारा वहाँ के पकौड़े और चाय। पकौड़े ठंडे होते थे लेकिन बहुत अच्छे, बहुत मतलब टेस्ट बहुत अच्छा था। एक अलग सा मसाला था इनके ऊपर जो कि बहुत टेस्टी लग रहा था। तो इस तरीके से हुआ। एरिका की चाय पी थी। पहनाएंगे बेटा ड्रेस। खाएगा लड्डू। कब आएगी ना स्वीटी? तब गई थी मम्मी लड्डू और डोंगा लाया जेडी साहब। ओए जेडी साहब अच्छा लग रहा है लड्डू? अभी सो के उठा भी लड्डू देख के खुश हो गया लड्डू का। हमारे यहाँ पे ऐसे गाया भात, हमारे यहाँ नहीं मतलब हमारे पड़ोस में सबकी अलग अलग होती है। तो हमारे पड़ोस में जो थे उन्होंने ऐसे बात गाया, काफ़ी अच्छा लगा। मैं तो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय गाइस। देखिए